फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अर्चना एंड वेलकम टू अर्चना's कुकिंग। आज हम बनाने जा रहे हैं पुलाव, वेजिटेबल पुलाव या वेजिटेबल बिरयानी भी कह सकते हैं इसको। ये माइक्रोवेव में बनाएंगे हम। इससे पहले हमने कुकर में बनाए थे। कुकर में बहुत जल्दी बन जाता है, माइक्रोवेव में थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है, क्योंकि माइक्रोवेव में हम जो सब्जियां हैं उसको हमें अलग से पहले पकाना पड़ता है, फिर उसके बाद हम इसमें चावल मिलाकर फिर दोबारा से पकाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम ज़रूर लग जाता है। पर माइक्रोवेव में भी जो चावल हैं बहुत अच्छे बनते हैं, बहुत टेस्टी भी बनते हैं, एकदम खिले खिले चावल बनते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, हम देखते हैं कि हमें जो चावल हैं वो किस तरीके से हम बनाते हैं हमारा पुलाव। तो फ्रेंड्स, उसके लिए क्या चाहिए मैं आपको बता देती हूँ। ये मैंने चावल लिए हैं, ये 1 कप चावल है। और ये सब्जियां ली हैं मैंने, मटर, प्याज लिया है। प्याज ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें स्किप कर सकते हैं। गोभी है, ये फूल गोभी है, पत्ता गोभी नहीं है, ये फूल गोभी है। ये आलू है। ये सब मैंने सब्जियां काट ली हैं, डाइस कर लिए हैं। इसमें आप बड़ा बड़ा भी काट सकते हैं, पर इतना बड़ा मत काटिएगा, थोड़ा छोटा ही लीजिएगा। और ये गाजर है। तेल लिया है मैंने, आप देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मसाले लिए हैं। मसालों में मैंने ये खड़े मसाले भी लिए हैं। ये तेजपात का पत्ता है और 4-5 लौंग है और काली मिर्च है और दालचीनी और जावित्री, ये सब मैंने ली है। और मसाले क्या है मैं आपको बता देती हूँ। ये धनिया पाउडर लिया है, ये हल्दी, ये जीरा और लाल मिर्च, और जीरे के साथ मैंने थोड़ी सी हींग भी ली है। और ये नमक, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक लेंगे। तो फ्रेंड्स, हम हमारा जो पुलाव है वो बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि हमें माइक्रोवेव सेफ बाउल चाहिए जिसके ऊपर लिड हो। अगर आपके पास लिड नहीं है तो आप उसके ऊपर क्लीन रैप कर सकते हैं। क्लीन रैप भी मैंने पहले एक बार अपनी एक डिश में आपको बताया था कि किस तरीके से करते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए फ्रेंड्स, हम हमारा जो पुलाव है वो बनाना शुरू करते हैं। मैंने अपनी ये बाउल में 3 टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। आप थोड़ा पसंद ज़्यादा करते हैं ऑयल या घी तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। ये मैंने ले लिया है। अब इसमें मैं खड़े मसाले डाल दूँगी। आपने देखा होगा इससे अभी तक मैंने इसको माइक्रोवेव में नहीं रखा है, तो बस खड़े मसाले इसमें डाल दूँगी मैं। और जीरा और हींग वो डाल के मैं इसको 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव करूँगी। इसे 1 मिनट के लिए हमने इसको माइक्रोवेव कर लिया। अब इसमें मैं मेरी जो सारी सब्जियां हैं वो डाल दूँगी। इन सब्जियों में मैंने सब में पानी डाल रखा था, क्योंकि अगर पानी नहीं डालती तो ये काली पड़ जाती है, तो मैं इन सब में से पहले पानी ड्रेन कर देती हूँ। इसमें मैं अब सारी जो सब्जियां हैं वो डाल देती हूँ। आलू, मटर, ये मैंने फ्रोज़न मटर ली थी, गाजर, गोभी, प्याज, इसमें सारे मसाले डाल देंगे। लाल मिर्च, अपने स्वाद के अनुसार आप लाल मिर्च डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, इन सबको, ये सब आपके स्वाद के अनुसार है। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अब मैं इसको 4 मिनट के लिए माइक्रोवेव करूंगी। ये मैंने निकाल लिए हैं। और अब मैं इसमें चावल डालूंगी। ये मैंने चावल को, ये 1 कप चावल थे, इसको मैंने 15 मिनट के लिए सोक कर दिया था, भिगो दिया था। अब इसमें से पानी को हम ड्रेन कर देंगे और फिर हम इसमें डालेंगे
पानी इसमें से मैंने ड्रेन कर दिया। ये 1 कप चावल है। और 1 कप चावल में हम 2 कप पानी डालेंगे। दो कप पानी डाल दिया है मैंने। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब हम इसके ऊपर लिड लगा देंगे। लिड लगा के मैं इसको पहले 15 मिनट के लिए इसको पकाऊंगी, फिर उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। 15 मिनट के बीच में मैं 8 मिनट पे इसको एक बार और चलाऊंगी। तो मैं इसको रख देती हूँ 15 मिनट के लिए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको 8 मिनट के बाद निकाला है और मैं इसको एक बार चला देती हूँ। इसको मैं दोबारा से बंद करूँगी। ये ध्यान रखिएगा, ये जो इसका ओपन वाला जो स्पेस है ये हमेशा खुला रहना चाहिए। तो इसको मैं दोबारा से रख देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने हमारे जो चावल हैं ये निकाल लिए हैं। अब आप देखेंगे कि इसमें जो चावल है पूरी तरीके से नहीं पके हैं। देखिए, इसे पूरी तरीके से नहीं पके हैं। अब क्या करना है हमें, हम फोक लेंगे। इसे आप चम्मच से नहीं कीजिएगा, क्योंकि चावल अगर हम चम्मच से करेंगे तो वो टूट जाएंगे। फोक लीजिए, इसको एक बार इस तरीके से ऊपर नीचे कर दीजिए चावलों को। और अब हम इसको 3 मिनट के लिए हम माइक्रोवेव में दोबारा रखेंगे। चावल को मैं निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स देखिए, ये हमारे चावल बन गए हैं, गर्मा गर्म चावल। आप रायते के साथ खा सकते हैं या किसी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। इसको बहुत टेस्टी लगते हैं। बच्चे सॉस के साथ भी खाना इसको बहुत पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसे बना के ज़रूर देखिएगा। टाइम ज़रूर थोड़ा लगता है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। कुकर में जो चावल बनते हैं उसमें बस सीटी लगानी होती है और थोड़ी देर रख कर गैस ख़त्म होने तक, उसका प्रेशर ख़त्म होने तक हम उसके बाद खोल लेते हैं। इसको भी थोड़ा टाइम ज़रूर लगा है, पर ये बिलीव कीजिए बहुत टेस्टी है, ये बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर बना के देखिएगा। और अगर आपको कुछ परेशानी होती है या आपको ये पसंद भी नहीं आते हैं तो आप प्लीज़ ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाके मुझे बताइएगा और मैं इसका जवाब ज़रूर दूँगी। कुछ भी आप अगर पूछना चाहते हैं तो आप इसे बनाइएगा ज़रूर। अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बाय।